so very much that you are here. And we are very, very glad to have the entire team to see that this launch is made it a little special. Not just because it's our own content. Content to hum dil se banate hain. But the special cause that our team has added with NAB. I'm thankful to the team of NAB to participate and to come here and to do this gesture for us. Thank you so very much. And we are very, very sure that you all will see how different or what difference their presence will make in this event. Thank you, Raghuveer ji, for putting up this excellent new launch for us, which is named Shravani. And I would want rather if you all can help, because the media has power and the media can help. Me and Subhash, my colleague, who is the business head of the channel, while we were entering, we were thinking that before coming, there is a good crowd gathered. So my request is that help us in making everybody aware that there is something that you can see on the 24th at 8:30 in the channel named Shemaru Umang, and we promise to fill their heart with a lot of happiness and satisfaction. The show has come out very, very well. You will see a glimpse of it here, and I don't want to take anything away. The request that I have come up here is, please see what we can do with this difference. Otherwise than this, I'll just few more words about Shemaru, because at Shemaru, we are trying to create new things every week, every day. And maybe in a month's time or so, you'll have one more launch. In a couple of months, Subhash, right? In a couple of months, we'll have continuous launches. We also would come up with some new promises of channels in new language or channels with something else. Can't divulge more, but just want to keep the excitement of everybody to be associated with Shemaru and look up to Shemaru with a different lens now. At Shemaru, we are changing. We are growing fast. Some time back, we had said that we are 60 years young. We are growing to be much, much faster and younger. So need everybody's help. As I just said, please do something different. 24 tarikh, sham ko 8:30 baje. लोग अपने अपने टीवी स्क्रीन पे शिमारो उमंग देखें और इस शो को देखें एंड दैट इज व्हाट आई एम श्योर यू ऑल कैन डू इट प्लीज डू दैट फॉर अस एंड अभी आप ग्लिम्स देखिए आगे राइट थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर मिस्टर संदीप गुप्ता एंड यस देयर इज अ लॉट ऑफ एक्साइटमेंट फॉर ऑल द वंडर्स दैट द शिमारो फैमिली कीप्स चर्निंग आउट वी हैव अ लिटिल प्रेजेंटेशन फॉर यू लेट्स टेक अ क्विक लुक एट व्हाट वी हैव Good round of applause for them, please. What fantastic work they do for those who are visually impaired. Hum 5 minute bhi nahi bita sakte hamari aankhon ke aage ek patta bandh ke liye. Sunne wali hu ek kaam karo tum mujhe location send kar do main pahunchti hu. Acha location okay 1 minute main location aapko send kar raha hu okay? Ji ji. Okay okay. Yes sir. Call Satna Brana button. Lock screen. Ring a vibrate. System vibrate. WhatsApp. Camera. Satnam Rana, 1249. WhatsApp. Message. Attach button. Pop-up window. Location. हाँ, location आ गया है. हम इस location पे चलते हैं. आइए मैम, चलते हैं. System launcher. WhatsApp. Double tap to activate. Double tap and hold to lock press. हेलो शबनम अरे राजू हाँ शबनम हाँ हेलो कैसे हो मैं ठीक हूँ तुम कैसे हो बस बढ़िया मैं बराबर पहुँची ना हाँ आ जा तो गए अच्छा राजू हाँ। मैंने अब तक आपको एन बल्ब दे दिया है हाँ? तुम कैश लेके आए हो क्या नहीं कैश तो नहीं है मैं गूगल पे कर दे रहा हूँ ओके ठीक है चलेगा ओके ओके ठीक है मैं अभी गूगल पे कर रहा हूँ Hemangi Jag. Conversation page. Hem. Pay button. But payment send page. Number keyboard. 1 rupee. 4. Button. Sparks for this payment. Pay. GPay. 4. Black circle. 4. Fill circle fill. 4. Fill circle. 2. Fill circle.
मैंने पेमेंट कर दिया ओके ठीक है राजू हो गया ना ठीक है अभी मुझे एक काम है मैं जाती हूँ बाय राजू बाय बाय वैसे मैम आपके जो फ्रेंड थे उनके फोन से कुछ आवाज आ रही थी वो कैसी आवाज थी अच्छा मोबाइल में एक सिस्टम होता है जिसे टॉकबैक कहते हैं बीच वाले इनपुट अपना सारा काम इस टेक्निक के माध्यम से करता है अच्छा मैम बैंक आ गया आई एक मिनट मैम यस मैम बैंक हेलो मैम आपको क्या हेल्प चाहिए मुझे KYC फॉर्म फिलअप करना है तो मैं कहाँ जाऊँ मैम आप यहाँ वेट कीजिए आइए जी सर अभी आ रहे हैं ओके आप यहाँ जी जी थैंक यू सर पानी की बोतल ओके थैंक यू सर आई वांट टू फिल KYC फॉर्म ठीक है सर आप डॉक्यूमेंट दीजिए हम आपका कर लें यस सर दिस इज माय डॉक्यूमेंट ओके यस सर ठीक है ओके सर ठीक है सर आप मेरे साथ आइए केबिन में यस सर स्पेस आप अपना नाम बताइए सर यस सर माय नेम इज संतोष कुमार एस एन T-O-S-H Santosh K-U-M-A-R Okay, sir. अपना एड्रेस बताइए सर मैं आई एम फ्रॉम वर्ली मुंबई WORLIM वर्लिम equals equals C equal M account no at Worley contact no Worley, name, at Worley. World, carriage return, contact. Carriage return, space. M. U. M. B. A. I. Okay, sir. Contact, no. Aap apna contact number bataiye. Yes, sir. 9636. 9, 6. 3, 6. 8, 8. 6, 3. 6, 3. And 6, 3. 8, 6, 3. अकाउंट नंबर बताइए यस सर 520 520 258 17 4 1 7 82 ठीक है सर आपका कल तक में हो जाएगा आप कंफर्मेशन के लिए एक बार बैंक में आके जाइए ओके सर थैंक यू सो मच सर ओके थैंक यू आपको तो बताइए मैम वो चले गए आइए आप मैम आपको क्या काम है सर नमस्ते नमस्ते मुझे KYC फॉर्म सबमिट करना है ओके मैम आप डॉक्यूमेंट जमा कीजिए हाँ एक मिनट सर सर मेरी डॉक्यूमेंट्स हैं लीजिए ओके मैम आपका सबमिट हो जाएगा कल तक में आपको मैसेज ले जाएगा ठीक है सर नमस्ते नमस्ते चलिए मैम मैं आपको लेकर चलती हूँ मैम वैसे हम बैंक में तो गए लेकिन आपके वो बैंक में जो मैनेजर थे उनके लैपटॉप से कुछ आवाजें आ रही थी वो कैसी आवाज थी अच्छा वो आवाज हाँ वो NVDA के माध्यम से NVDA ओके जी मैम और क्या क्या कर सकते हैं लैपटॉप में ऐसी अगर आवाज आती है तो हाँ मैम अभी टेक्नोलॉजी अरे हाय राहुल हाय हाय कैसे हो मैं ठीक हूँ तुम कैसे हो बढ़िया बढ़िया किस काम आए थे अरे बैंक में यार कुछ काम था इसलिए आई थी बैंक में अच्छा काम हुआ या होने का बाकी है काम तो पूरा हो गया अच्छा राहुल yes. मेरे साथ एक मैडम है वो जानना चाहते हैं कि विजुअली इंपैक्ट किस तरह अपना काम कर रहे हैं अच्छा. और कहाँ से ये प्रशिक्षण लिया है अच्छा हाय मैम
हाय सर, कैसे हो? मैं अच्छी हूँ सर. अच्छा सर, मैं इनसे कल से मिल रही हूँ. तो मैं इनसे जब मिली, इनके फ्रेंड लोगों से मिला ना, तो सबसे पहले तो इन्होंने रोड क्रॉस करवाते टाइम मेरा एल्बो पकड़ा. फिर इनके फ्रेंड से मैं मिली गार्डन में, तो वो क्रिकेट देख रहे थे. अच्छा. और फिर बैंक में मैं इनके फ्रेंड से मिली, तो वो लैपटॉप पे कुछ फॉर्म फिल कर रहे थे. और फिर इनके एक फ्रेंड थे राजू नाम के, तो जीपे कर रहे थे अपने फोन से. तो उनके फोन और लैपटॉप से कुछ आवाजें आ रही थी. ये कैसी आवाज थी और ये सब कहाँ से सीखा आप सबने? अच्छा क्वेश्चन, अच्छा है. नैब इंडिया सुना है मैंने आपने? यस सर, सुना है. अच्छा, नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड इंडिया, ये ऐसी संस्था है. इसकी सब भारत में कई सारे शाखाएं है, और उस शाखाओं में से नर्सरी से लेकर एजेड तक सब प्रशिक्षण मिलते हैं. और उस प्रशिक्षण मिलने के बाद भी हम लोग सब कर पाते हैं. yes, बैंक में जीपे. yes, या ये सब टेक्नोलॉजी से हम लोग उनसे जोड़ते हैं. और सब काम कर लेते हैं. हम लोग को सिर्फ हम लोग को सिर्फ अवसर चाहिए, सिंपैथी नहीं चाहिए. yes, तो हम लोग सब कर पाते हैं इससे. ओके सर, सर बहुत अच्छा लगा ये इन्फॉर्मेशन सुन के. और मुझे भी समझ में आया कि जो दुनिया है उसमें सिर्फ जो साइटेड पर्सन है वही कुछ ऐसा नहीं कि वही सब कुछ कर सकते हैं. जो विजुअली इंपेयर्ड पर्सन है वो भी सब कुछ कर सकते हैं सर. थैंक्स फॉर इन्फॉर्मेशन सर. 1 2 3 हमें सहानुभूति नहीं अवसर चाहिए. वी नीड अपॉर्चुनिटी नॉट सिंपैथी. थैंक यू. जोरदार तालियां हो जाएं, दिल को छूने वाली इनकी इस राह पर. थैंक यू सो मच. और मैं तो कहूंगी कि आज हम सबकी पहले ही आंखें खुली हुई थी, लेकिन आज इन्होंने आंखें खोली हैं जिनकी खुद की आंखों में रोशनी. तो जोरदार तालियां हो जाए इनके लिए प्लीज. और बहुत अब उत्सुकता है जानने के लिए कि इनका क्या, इनकी कहानी का कैसे मिलन है, कैसे जुड़ी हुई है ये श्रवणी की दुनिया से. कैन वी डू समथिंग वेरी स्पेशल एज वेल? आई हैव हर्ड दे सेइंग दैट दे डोंट नीड, हमें सहानुभूति नहीं चाहिए. वी आर वेरी ब्लेस्ड टू सी द वर्ल्ड. कैन वी एटलीस्ट टेक द एफर्ट बाय सीइंग दिस, एटलीस्ट प्लेज दैट व्हेन वी आर लीविंग दिस वर्ल्ड वी गिव आवर आईज. प्लीज एटलीस्ट डू दैट. द डेथ रेट इज सिग्निफिकेंटली हाई vis-a-vis the number of blinds. And you see, we have got two eyes. With one eye only we can, with two eyes we can enlighten two souls, two lives. Please do that. This is extremely important. If anybody of them has touched your heart, please don't forget that. रोंगटे खड़े हो गए, कमाल की बात. एंड इससे बेटर मौका हो ही नहीं सकता था हम सबको याद दिलाने के लिए. जैसा मैंने कहा कि यहाँ आज मिलने के बाद ना सिर्फ हम सोचने पर मजबूर हो जाएंगे, लेकिन हमेशा के लिए हमारी सोच बदल जाएगी. सो यस, बहुत ही एक कीमती उन्होंने हमें एक आइडिया दिया है. प्लीज उस सब, आप सब उस पर विचार करिए. हम सब करेंगे. और जैसा मैं हमने पहले ही देखा कि कैसे सिंपल सिंपल तरीकों से इन्होंने आम जीवन जीने की इतनी सारी तरकीबें निकाली हैं. और ऐसी ही एक और तरकीब है, हम सबको पता है कि जो विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं, ऑफ कोर्स पढ़ नहीं सकते, लेकिन उनकी जो लैंग्वेज होती है वो होती है, एंड दैट्स व्हाट इज हैपनिंग हियर. श्रवणी उमंग की नई कहानी श्रवणी. जोरदार तालियां हो जाएं श्रवणी के लिए और उनके हाथों के लिए जिन्होंने खोली है एक बार फिर से हमारी आंखें. हमारी प्यारी सी श्रवणी की छवि हमारी आंखों में लेने के लिए हम तैयार हैं. तो तालियों के साथ एक बार फिर से थैंक यू सो सो मच. नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड के लिए एक बार फिर से बहुत बहुत शुक्रिया. सो यस, श्रवणी आ चुकी है हमारे जीवन में, हमारे घरों में बहुत जल्द आ रही है 24 अप्रैल से. लेकिन अब वक्त हो गया है श्रवणी को यहाँ, और उसकी इतनी खूबसूरत तस्वीर आप देखेंगे कि वो आपकी आंखों में हमेशा हमेशा के लिए बसी रहेगी. जोरदार तालियों से स्वागत श्रवणी का. हमारी खूबसूरत श्रवणी
हमारी प्यारी सी श्रवणी, जिसकी आंखों में रोशनी तो है ही, लेकिन ये कहानी बताएगी कि कैसे वो अपने नाजुक कंधों पे उठाती है बोझ अपने माता पिता के अंधकार का। स्वागत है आपका और बहुत बहुत मुबारक, आप बहुत प्यारे लग रहे हो। थैंक यू सो मच। और आज मैं बताना चाहती हूँ श्रवणी की कहानी, कि श्रवणी कैसे अपने माँ बाबा की आंखें बंद कर रहती है। इसमें जो मेरे माँ बाबा होते हैं, मेरी जो माँ होती है वो बचपन से ही नहीं देख पाती है, पर जो मेरे बाबा होते हैं उनकी आंखें जो होती है वो जो फूरी जाती है, बट मेरे को वो पता नहीं होता है। बाद में मेरे को पता, जिनसे ये चंद्रा है जो हमारी यहाँ की विलेन बनती है, और मुझे पता नहीं होता कि ये मेरी ताई जी है, और कितनी बार मैं इनसे मिलती हूँ बट मुझे पता नहीं होता ये मेरी ताई जी और ये मेरी फैमिली से है। और बट ये जो मेरे बाबा बनते हैं, पहले इनका नाम केशव होता है, बट ये बाद में अपना नाम चेंज कर देते हैं, अपना नाम मोहन रख देते हैं ताकि किसी को पता ना चले। और अगर किसी को भी, जैसे मैं इनके घर जाती हूँ बाद में हवेली में, अगर ये पूछते हैं आपके माँ बाबा का नाम क्या है, तो मैं बताती हूँ मोहन और नीति। तो पहले इनका नाम था नेत्रा और केशव, तो इन्होंने नाम चेंज किया और मेरे को खुद को नहीं पता था कि इन्होंने नाम चेंज किया है। सो ये सब जो है, ये पूरा ये हमारे रघुवीर सर ने लिखा है। रघुवीर सर आ जाओ, आ जाओ। शुक्रिया। अब इसने इतना अच्छा बोला कि मेरे पास बोलने के लिए कुछ बचा नहीं है। ओके, श्रवणी की शुरुआत कैसे हुई थी? अपने आसपास में, अपने घरों में जो हमने देखा कि आज की जनरेशन जो है वो हमारी पुरानी कहानियां भूल चुकी है, हमारे संस्कार भूलते जा रही है, तो ऐसे में ये ख्याल आया कि श्रवण कुमार एक हुआ करते थे जिन्होंने अपने अंधे माँ बाप को चार धाम की यात्रा करवाई थी। और जब भी औलाद का नाम लिया जाता है तो श्रवण कुमार का नाम लिया जाता है। तो आज के दौर में, आज के बच्चों के लिए, आज के माँ बाप के लिए एक कहानी के रूप में हमने श्रवणी की कल्पना की, जो अपने अंधे माँ बाप को उनका हक, उनका सम्मान और वो घर वापस दिलवाती है जिस घर से उन्हें निकाला गया है। श्रवणी को हम एक प्रेरणा के रूप में लोगों के सामने लाना चाहते हैं, हर बच्चे के लिए कि काश मैं श्रवणी जैसा बनूं, और हर माँ बाप के लिए कि काश हम अपने बच्चों को संस्कार दे पाएं जो उन्हें श्रवणी बनाएं। सो हमारी छोटी सी कोशिश है, इस कोशिश में सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा शेमारू उमंग का, जिन्होंने हमें मौका दिया, जिन्होंने इस कॉन्सेप्ट को समझा कि ये कॉन्सेप्ट वाकई आज की तारीख की ज़रूरत है। ये सिर्फ घरों के लिए नहीं ज़रूरी है, ये उस समाज को, उस समाज के उस वर्ग को समझने के लिए भी ज़रूरी है जो देख नहीं पाते हैं, उनकी मुश्किलें, उनका संघर्ष, उसको देखने के लिए भी ज़रूरी है, उसको समझने के लिए भी ज़रूरी है। शेमारू उमंग, सुभाष जी, संदीप जी, विनोद जी, जिन्होंने हमें मौका दिया कि मैं, मेरे जो पार्टनर हैं रविंद्र गौतम जो बहुत एज डायरेक्टर हैं, आप सब जानते होंगे उन्हें, और सुशांत और राजेशी सांडिया जी, हम सब ने मिलकर इसकी शुरुआत की, और अब आपका साथ चाहिए इसे घर घर तक पहुंचाने के लिए, और उम्मीद करते हैं कि जो ईमानदार कोशिश हमने की है उस कोशिश को आप लोग सराहेंगे। बस मैं इतना कहना चाहूंगा। जोरदार तालियां प्रोडक्शन हाउस दो दुनी चार के रघुवीर शेखावत जी और रविंद्र गौतम जी के लिए, इतनी प्यारी कहानी हमारे सामने लाए। थैंक यू सो मच रघुवीर जी, हम आपको फिर से मंच पे बुलाएंगे, लेकिन पहले एक बार जोरदार तालियां हमारी प्यारी सी श्रवणी के लिए। थैंक यू। श्रवणी ने जैसे ही माइक लिया, मैंने कहा मेरा तो पैकअप है। कितना खूबसूरत बोली, और आई थिंक कि अब यही इस शो को आगे बढ़ाएं, इससे बेहतर क्या हो सकता है, और यही हमें अपने माता पिता से मिलाएं। बेटा हाँ, आओ आओ, माँ बाबा आओ। इतने प्यार से मैं ना बुला पाती, इसलिए मैंने श्रवणी को ही ये काम दे दिया। जोरदार तालियां हो जाएं। नीति प्लेड बाय प्रीतिका चौहान एंड मोहन प्लेड बाय विक्की सिंह, कैन वी प्लीज हैव द वंडरफुल वंडरफुल परफॉर्मर्स ऑन स्टेज।
कहा था ना मैंने आपसे श्रवणी को मिलके आपको यू विल थैंक गॉड फॉर योर विजन दैट यू हैव बीन एबल टू सी दिस ब्यूटीफुल गर्ल एंड वेलकम श्रवणी के माता पिता आपका स्वागत है कितना एक्साइटमेंट है श्रवणी को लेकर बहुत ज्यादा ही एक्साइटमेंट है और ये शो बहुत प्यारा है उतनी ही प्यारी ये बच्ची है एंड इस शो में बहुत सारे अप्स एंड डाउन है सो लाइक आपको देखने को मिलेंगे श्रवणी की माँ नीति जी जी मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि एक एक्टर को हमेशा से एक ऐसा कैरेक्टर चाहिए होता है जो नॉर्मल तो सब प्ले कर सकता है कर सकते हैं बट एक ऐसी लड़की जिसे बचपन से दिखाई नहीं देता मैं सिर्फ इमेजिन कर सकती हूँ इन लोगों को मैंने अभी देखा सो मुझे वो प्ले करने का मौका मिल रहा है बहुत ही कम लोग हैं शायद इंडस्ट्री में जो जिनको ऐसा मौका मिलेगा जिन्हें दिखता नहीं है वैसा कुछ कैरेक्टर प्ले करने का सो आई एम फीलिंग वेरी ब्लेस्ड दैट मुझे मौका मिला एंड आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर दिस वन बिल्कुल एंड वी ऑल आर एक्साइटेड aren't we जितना मुश्किल किरदार उतने ज्यादा चैलेंजेस और आई थिंक उतनी ही खूबसूरत कहानी जिसमें लगता है कि कई सारे रंग हैं जिन्हें दिखाई नहीं देता जैसा कि हमने कहा उनकी आंखों के आगे सिर्फ एक ही रंग होता है और वो होता है काला लेकिन श्रवणी को सारे रंग दिखते हैं कौन सफेद हैं कौन श्वेत हैं कौन से शेड्स डार्क हैं कौन से ग्रे हैं इसी बात पे हम मिलाना चाहेंगे आपको कुछ ऐसे किरदारों से जो श्रवणी की कहानी में काफी रंग भर देते हैं आप जानते हैं बेटा हम किसकी बात कर रहे हैं चलिए आइए देखते हैं आप थोड़ा इस तरफ आ जाइए हमारे स्क्रीन पर और बहुत जल्द मिलाएंगे हम आपको उनसे आरती सिंह एंड कैन वी हैव श्रवणी एंड हर फैमिली बैक ऑन स्टेज आ जाइए प्लीज और जोरदार तालियां चंद्रा के लिए और उनके साथ मैं कहूंगी ऐसा कह सकूं तो उनके पार्टनर इन क्राइम जो है मनमोहन जी प्लेड बाय वीरेन लेट्स हैव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज बहुत ही मजेदार ट्विस्ट और टर्न्स लग रहे हैं इस कहानी में और चंद्रा जी माइक आपके पास थैंक यू आपका प्रोमो आते ही आपकी एंट्री आते ही एकदम मतलब धमाल हो गया तो बहुत शेड्स हैं आपके कैरेक्टर में और आप इस कहानी में बहुत ही मजा लाने वाली हैं नाम में भले ही चांद है आग हम सूरज वाली रखते यस एंड फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू ऑल फॉर कमिंग योर शिमारू उमंग फॉर गिविंग मी दिस चांस एंड ये कैरेक्टर बहुत टाइम के बाद मैं मतलब वापस से टेलीविजन पे आई हूँ एंड बहुत ही अच्छा कैरेक्टर है और चंद्रा एक ऐसी लड़की है जिसने इस घर में आने से पहले बहुत गरीबी देखी है तो उसे पावर और भूख है पावर की और उसे ऐसा लगता है वो अपने ही सपनों में रहती है कि अगर मुझे सब कुछ मिल जाए तो क्या एंड इफ समअप करूँ तो बोलूँ तो दिस शी इज लेडी चाणक्य जो सब कुछ अपना लेगी लेकिन वो अपना पावर नहीं जाने देगी चाहे उसे इसके लिए कुछ भी करना पड़ जाए एंड लालची नहीं है पर एम्बिशियस है और अपने एम्बिशन के लिए वो कुछ भी करेगी सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड मैंने कभी विलन प्ले नहीं किया है मुझे हर किसी ने पॉजिटिव कैरेक्टर में देखा है तो अभी भी मैं जब कुछ बोलना होता तो मैं ऐसे कर दूँ ऐसे आता मेरे अंदर से कि मैं कैसे बोलूँगी बट टचवुड आई एम रघुवीर सर मतलब उनके गाइडेंस से और मैं आरजी सर के साथ पहले भी शो कर चुकी हूँ तो सर जब ऐसे ही देख के एक लाइन भी बोल देते हैं ना तो ऐसा लगता है किसी ने घोल के पिला दिया है सो आई फील ब्लेस्ड एंड दैट्स इट थैंक यू सो मच एंड योर पार्टनर इन क्राइम मनमोहन जी बहुत तड़का लगा रहे हैं कहानी में आप दो माइक से बोलो बहुत मजा आने वाला है हम बता रहे हैं सच्ची मतलब लल्लन टॉप शो बन रहा है हमारा क्या बात है और ये आप सभी लोगों को छूने वाला है आपके हृदय को छूने वाला है और हम लोग बहुत धमाल मचाने वाले हैं ये छोटी सी बच्ची ने बहुत कमाल कर रखा है हमारे जो मेकर्स हैं जिनकी छाँव में हम लोग काम कर रहे हैं ये दोनों लोग महारथी हैं रघुवीर सर भी और हमारे डायरेक्टर साहब श्री 1008 रविंद्र गौतम जी महाराज और बहुत बहुत आभार बहुत बहुत धन्यवाद शिमारू चैनल का उमंग का कि हम लोगों को ये मौका मिला है
इस तरह के धमाल को आप सब लोगों के सामने प्रस्तुत करने का, तो मैं बस यही कहूँगा कि 24 तारीख से रात को 8:30 बजे टीवी पकड़ लीजिए। हर हर महादेव। बिल्कुल, ये तो हम करेंगे ही। आप सबसे मिलने के बाद तो हम बस अब 24 तारीख का ही इंतजार कर रहे हैं। लेकिन अब जरा कुछ मुलाकात उनसे हो जाए जिनसे आपकी कहानी के लिए आप सबने बहुत इंस्पिरेशन लिया है, और वो हैं हमारे विजुअली चैलेंज्ड फैमिली एंड फ्रेंड्स। एक बार फिर से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप स्टेज पर आइए। और मैं ये भी समझना चाहूंगी कि नीति और मोहन का किरदार निभाने के लिए, जब तक हमारे विजुअली इम्पेयर्ड फैमिली नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड ऊपर स्टेज पर आती है, तब तक मैं इतना आप सबसे जरा रिक्वेस्ट करूंगी कि आप सोचिए कि नीति और मोहन का किरदार प्ले करने के लिए कितनी बार आपको ये इमेजिन किया होगा आपने कि अगर आपको कुछ नहीं दिखाई देता होगा, सिंपल मोटर स्किल से लेके हैंड आई कोऑर्डिनेशन जिसे हम कहते हैं, या डे टू डे खाना पीना उठना चलना, उस सब के लिए, उस कैरेक्टर में घुसने के लिए इट वॉज ऑलमोस्ट लाइक अ मैमथ टास्क आई एम श्योर। तो उन्होंने किन से इंस्पिरेशन ली, वो भी आज यहीं पर इस मंच पर हैं और डेफिनेटली हमें ये सोचने पर मजबूर कर रहे हैं कि ये अपनी आम जिंदगी में कैसे छोटी छोटी चीजें करती हैं। इन्होंने अभी प्यारी सी एक स्किट दिखाई जिसमें उन्होंने दिखाया कि चाहे वो यू नो रिक्रिएशन हो, स्पोर्ट्स हो, बैंक अकाउंट ऑपरेट करना हो, दोस्तों को मिलना हो, वो सब करते हैं। लेकिन हम जरा सोचें एक कदम पीछे लेके कि करते तो हैं बट कैसे। आई थिंक इट इज नथिंग शॉर्ट ऑफ अ मार्वल। एंड जरा इनसे हम कुछ एक्टिविटीज ऐसी करवाएं और आप सब भी जरा जुड़ के आए, आप भी जरा इसमें जुड़ के आए। इफ वी कैन प्लीज हैव सम सिंपल एक्टिविटीज।